संतन जगत गुरु सतगुरु रविदास जी महाराज, तन तन सतगुरु सरवण दास जी महाराज जी के पावन चरणा कमलों में विराजमान गुरु सत्संग जी महान क्रांतिकारी महान समाज कारक जुग पर टावर सतगुरु नामदेव जी महाराज जी का आगमन पर्व मकर की संक्रांत का पर्व बहुत ही श्रद्धा पूर्वक मनाया जा रहा है। पिता सेवा धर्म का नियम है कि जगत गुरु सतगुरु रविदास महाराज जी की विचारधारा के नाल जिन्हां महान महापुरशां का जगत गुरु रविदास महाराज जी ने अमृत बाणी विच गुणगान किया है ते कालदर्शी ब्रह्म ज्ञानी महर्षि वाल्मीकि जी महाराज सतगुरु नामदेव जी महाराज सतगुरु त्रिलोचन जी महाराज सतगुरु कबीर साहिब महाराज सतगुरु हुसैन जी महाराज सतगुरु सरना जी महाराज जी विचारधारा का प्रचार प्रसार करना महान क्रांतिकारी महान समाज कारक सतगुरु नामदेव जी महाराज जी का आगमन 1270 ईस्वी को सत्कार योग पिता श्री मान धाम सिंह जी सत्कार योग माता गुरना बाई के पावन गए 17 महाराष्ट्र विखे होया जिस समय सतगुरु नामदेव जी महाराज का आगमन होया उस समय भारत के मूल निवासी समाज में सदियों तो मानवीय कारण तो वंचित रखा गया। सतगुरु नामदेव जी महाराज ने संसार जाके प्रचलित व्यवस्था का खंडन करते हुए क्रांति का बिगड़ बजाया और समुची मानवता को उपदेश बख्शिश किए एक अनेक व्यापक पूरक जब देखो तत् सोई कि सर्व व्यापक प्रभु एक तो अनेक रूप धारण करके सारी सृष्टि के कण कण विच अते सारे जीवन विच विराजमान है और पंजां तत्तां तो बने हुए मानव इसके कुछ सब समान हैं। सतगुरु नामदेव जी महाराज जी की महिमा करते हुए जगत गुरु रविदास महाराज जी अमृत बाणी जारी करते हैं। निमत नाम जो दूध पियाया तो जग जन्म संकट नहीं आया। सतगुरु नामदेव जी महाराज जी ने संसारी जीवन उपदेश दिता कि सर्वव्यापक प्रभु केवल ते केवल प्रेम के बंधन में बनिया जा सकता है।
ਜਦੋਂ ਨਿਮਰਤਾ ਸਹਿਤ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਮ ਦਿੱਤੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬਾਲ ਅਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਠਾਕੁਰ ਦੀ ਪ੍ਰਤਿਮਾ ਅੱਗੇ ਦੁੱਧ ਦਾ ਕਟੋਰਾ ਰੱਖਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਠਾਕੁਰ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਕੇ ਦੁੱਧ ਪੀਣਾ ਪਿਆ ਔਰ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਮ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਮਾਨਸ ਵਿਰੋਧੀ ਅਭਿਆਨਤਾ ਵਾਲੀ ਭੇਦਭਾਵ ਵਾਲੀ ਵਿਵਸਥਾ ਦਾ ਖੰਡਨ ਕੀਤਾ ਔਰ ਸਰਬ ਸਾਂਝੀ ਵਾਰਤਾ ਮਾਨਵ ਮਾਨਵ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਵਿਵਸਥਾ ਗਿਆਨ ਮਨ ਬਣਨ ਵਾਲੀ ਵਿਵਸਥਾ ਦਾ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਸੰਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਗਏ ਔਰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਮਾਨਵ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਮੰਦਰ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਸ ਦਾ ਵਰਣਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਹਸਤ ਖੇਲ ਤੇਰੇ ਦਿਓਰੇ ਆਇਆ, ਭਗਤ ਕਰਨ ਨਾਮਾ ਅਗਰ ਉਠਾਇਆ, ਜਿਨੜੀ ਜਾਤ ਮੇਰੀ ਜਾਤ ਮਰਾਇਆ, ਛੀਕੇ ਕੋ ਜਨਮ ਕਾਹੇ ਕੋ ਆਇਆ, ਲੇ ਕਮਰੀ ਚਲਿਓ ਪਰਟਾਏ, ਦਿਓਹੇ ਪਾਛੇ ਬੈਠਾ ਜਾਏ, ਜੋ ਜੋ ਨਾਮਾ ਹਰਨ ਉਤਰੇ, ਭਗਤ ਨਾਮ ਕੋ ਦਿਓਰਾ ਕਰੇ। ਅਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਚਾਰਨ ਕੀਤਾ, ਆਵਾ ਬੰਤੀ ਇਹ ਜੋ ਕਰਮ ਹੈ ਮੁਝ ਉੱਪਰ ਸਭੇ ਕੋ ਪਿਲਾ, ਚੋਰ ਚੋਰ ਕਰ ਮਾਰ ਕਰੇ ਹੋ ਕਰ ਤੁਮ ਬਾਬੂ ਪਿਲਾ। ਇਹ ਮਾਨ ਬੋਧੀਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੂਦਰ ਸ਼ੂਦਰ ਕਹਿ ਕੇ ਮੰਦਰ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਤਾ, ਹਾਜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਮੁਕਤੀ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ, ਮੋਏ ਮੋਏ ਜੋ ਮੁਕਤ ਦਿਓਗੇ, ਮੁਕਤ ਨਾ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਦਾ, ਇਹ ਪਟੀਅਨ ਨੂੰ ਕੋ ਢੇਡ ਕਹਿਤ ਮੇਰੀ ਪੈਰ ਪਗੜੀ ਹੋਈ ਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਮਰ ਕੇ ਮੁਕਤੀ ਕੀ ਕਰਨੀ, ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰਾਜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਐਸੀ ਮੁਕਤੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਇਹ ਮਾਨਵ ਜੀ ਪੰਡਿਤ ਲੋਕ ਸ਼ੁੱਧ ਸ਼ੁੱਧਰ ਢੇਡ ਕਹਿ ਕੇ ਪੰਡਿਤ ਜੋ ਖਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਫੇਰ ਦੀਆ ਦਿਹੁਰਾ ਨਾਮੇ ਕੋਪਣੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਟੇ ਬਾਂਧਾ, ਔਰ ਦੇਖੋ ਮੰਦਰ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮਾਤਾ ਮਾਨਵ ਵਿਰੋਧੀ ਵਿੱਚ ਪਿੱਠ ਹੋ ਗਈ। ਅਗਿਆਨਤਾ ਵਾਲੀ ਅਵਸਥਾ ਦਾ ਮੂੰਹ ਘੁਮਾ ਕੇ ਗਿਆਨ ਵੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਭੇਦ ਵਾਲੀ ਅਵਸਥਾ ਦਾ ਮੂੰਹ ਘੁਮਾ ਕੇ ਸਾਂਝੀ ਵਾਰਤਾ ਵੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਐਸੇ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਹੋਏ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਪੇ ਜੁਗ ਪਰਿਵਰਤਿਤ ਕੀਤਾ ਔਰ ਉਸਨੇ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਪੂਜਾ ਦਾ ਖੰਡਨ ਕੀਤਾ। ਪੈਰੋ ਭੋਤ ਸੀਤਲਾ ਧਾਵੈ, ਖਰ ਬਾਣ ਸ਼ਾਦ ਗਾਵੈ, ਮਹਾਮਾਈ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰੇ ਨਰਸੀ ਨਾਲ ਹਿਉਂ ਧਰੇ। ਔਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਚਾਰਨ ਕੀਤਾ, ਸ਼ਿਵ ਸ਼ਿਵ ਕਰਤਾ ਜੋ ਨਾ ਧਿਆਵੇ, ਪਰ ਜਰੂਰ ਡੋਰੂ ਡਮਕਾਵੇ। ਔਰ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਔਰ ਕਿ ਮਾਨਵ ਮਾਨਵ ਸਭ ਸਮਾਨ ਹਨ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਚਾਰਨ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਹਿੰਦੂ ਅੰਨਾ ਤੁਰਕਾਉਣਾ ਗੁਰੂ ਅਤੇ ਗਿਆਨੀ ਸਿਆਣਾ, ਹਿੰਦੂ ਪੂਜੇ ਦਿਓਰਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸੀਤ, ਨਾਮੇ ਸੋਈ ਸੇਵਿਆ ਦਿਓਰਾ ਨਾਮ ਸੀਤ। ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਕਲਪਿਤ ਭਗਵਾਨਾਂ ਦਾ ਖੰਡਨ ਕਰਕੇ ਸਰਵ ਵਿਆਪਕ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਦਾ ਮਾਨਵਤਾ ਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ। ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਉਚਾਰਨ ਕਰਦੇ, ਛਿਪੇ ਕੇ ਕਰਜਨ ਦੈਦਾ, ਗੁਰ ਉਪਦੇਸ਼ ਪਹਿਲਾ ਸੰਤ ਹੈ ਕੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ, ਨਾਮਾ ਹਰ ਭੇਟ ਦਾ, ਕਿ ਮੇਰਾ ਛਿਪਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਣ, ਔਰ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਹਰ ਨਾਮ ਲਾਭ ਹੋ ਗਿਆ,
और जगत गुरुदास महाराज जी ने उच्चारण किया, कह रविदास खलाच मारा जो हम सहज सो मित हमारा। और सतगुरु कबीर साहब महाराज ने उच्चारण किया, कबीर मेरी जात को सबको हसने हार, बलिहार जात को जय जप्यो सजनहार, कि मेरी डाह जाति ते हर पे हसता, ये जाति में जाके मैं हर न पाले, जाति तो मैं डाह जाति तो बलिहार जाता हाँ। तो सतगुरु नामदेव जी महाराज दर्जी का काम करते सन, दर्जी पास हमेशा गल और कैंची होती है, सतगुरु जी उच्चारण करते मन मेरो गज, जीवा मेरी काची माप माप काटो जम की फांसे, कहा करो जाते कह करो पाती, राम को नाम जो पतन करते, कि मेरा मन गज है जीवा मेरी कैंची है, मैं संसार के लोगों माप माप के भेद भाव के पराधीनता के ज्ञानता के बंधन करता हाँ, और हरदे नाल जोड़ता हाँ, सांझी बातों नाल जोड़ता हाँ। तो ऐसे क्रांतिकारी सतगुरु नामदेव जी महाराज, एक बार मुहम्मद बिन तुगलक ने गुरु मार्ग नाल के सदती और निश्चय टैम देता, जब गुरु जी की कर दो या धर्म तकदीर कर लो या फिर मरने तैयार हो जाओ, और सतगुरु नामदेव जी महाराज की ऐसी कृपा हुई, सात कड़ी जा बीती सुनी अजू नायो त्री पवित्री, कहते महाराज सच कड़ियाँ बीत गई तुम जाए नहीं, सर जब प्रभु ने काशवाणी की कि महाराज जी की उन्होंने बेनती सुनी कि कहता राजा राज भाग तबाह कर दवा, कहता धरती कोडी कर दवा या फिर गौ जी की कर दवा, महाराज जी कहते गौ जी की कर दी, और देखो इतिहास गवाह है वो गौ जी की हुई। और सतगुरु नामदेव जी महाराज ने उच्चारण किया, अब की बात न जीवे गाए ता नाम देव का पति आ जाए, हे हाजी जेकर तुसी हम गौ जी इन्ना करती मेरा आप तो विश्वास उठ जाना सी, सगल कलेश निंदक पिया खेत नामे नारायण नाही भेद, सतगुरु नामदेव जी महाराज चरण कर दिन के सारे मिलकर दुख पया, और उन्होंने मेरे तो माफी मंडी मंगी, हाजी आप मेरे बच्चे कोई भेद नहीं है, जगत गुरु रविदास जी महाराज सतगुरु कबीर साहब महाराज सतगुरु नामदेव जी महाराज इस संसार की क्रांति लेके आए, जिथे उन्होंने अपनी जात का फकर ना बन करके स्वामी मान की तहत लाई सी और लोग समाज में, और उत्थे ही उन्होंने प्रभु ये गल डंके चोट ना कही कि आप साढ़े बच्चे कोई अंतर नहीं है। तो गुरु प्यारे साहब संगत जी सतगुरु नामदेव जी महाराज इस संसार की क्रांति लेके आए, जो उन्होंने मंदिरा मंदिर का मुँह कमाया आज भी वह घूमया है। तो गुरु प्यारे साध संग जी अब विश्व भर में जगत गुरु सतगुरु रविदास महाराज जी के पैरकारों में रविदासिया धर्म धार्मिक पहचान है, करोड़ों रविदासिया की पहचान है, और रविदासिया धर्म आज विश्व भर में उसका बहुत प्रचार तेजी हो रहा है, और रविदासिया कौम भारत की सब तो बड़ी कौम है, धार्मिक ताकतों ही सारिया समाजिक आर्थिक और राजनीतिक ताकत निकलदिया हैं। तो गुरु प्यारे साध सकते जी सू अपनी धार्मिक पहचान हमेशा बरकरार रखना चाहिए है, और जो कि समय में संविधानक हकों से पैर होना चाहिए है, और अपने बच्चों अपने मूल नाल अपने रहबरां नाल अपने रविदासिया धर्म की पहचान नाल जोड़ना चाहिए है। तो अज विश्व भर में मकर का महीना प्रारंभ होया है, सारे विश्व की सुख शांति तरक्की खुशहाली वाला होवे, तो जगत गुरु सतगुरु रविदास जी महाराज अमृत बाणी विच मकर के महीने राही समुची मानवता कल्याणकारी उपदेश बख्शिश करते हैं। हाँ जी।